सो गाइस, सर्दी का समय चल रहा है और इस समय लोगों को ठंड है, खराश है, जुकाम है, खांसी है और साथ ही साथ हम इतना सारा ऑयली खाना जो खा रहे हैं उसकी वजह से हमारा वेट भी बढ़ रहा है। सो इसके लिए हमको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ मॉर्निंग में 1 गिलास गर्म पानी पीना है और ऐसा आप पूरे दिन के लिए भी कर सकते हो अपने हिसाब से, जैसा कि आपको रिक्वायर्ड हो। और मेन चीज़, गर्म पानी पीने का फ़ायदा ये होगा आपको खराश नहीं होगी, सर्दियों में खांसी जुकाम इन चीज़ों से राहत मिल जाएगी। प्लस आपके घर के जो फैमिली मेम्बर्स हैं उनको भी काफ़ी ज़्यादा आराम मिल जाएगा, जो बूढ़े हैं, बच्चे हैं, ठीक है। सो आपको गर्म पानी क्या करना है, सुबह सुबह अपने फैमिली में हर किसी को दे देना है और सुबह सुबह अपने फैमिली के लिए बढ़िया सा एक जो प्लान है ये गर्म पानी पिलाने का। इसके ज़रिए आप अपने फैमिली को स्वस्थ रख सकते हो, साथ में बॉडी भी डिटॉक्स हो जाती है, वजन भी नहीं बढ़ता है, प्लस आप अपनी बॉडी को हाइड्रेट भी रख सकते हो, है ना। और कभी कदार चोट भी लग जाती है तो हमें गर्म पानी ही पीना चाहिए, जिससे कि क्या है, दर्द में राहत मिल जाती है। सो गर्म पानी पीने के ढेर सारे फ़ायदे हैं।